हाय ऑल ऑफ यू, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लेट्स डू कॉमर्स। स्टूडेंट, आप चौक और उससे बोर्ड से पढ़ रहे थे, पर मैंने सोचा क्यों ना यार एक बार व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाया जाए। अब व्हाइट बोर्ड की कैसी क्लियरिटी है वो तो आपके फीडबैक से पता लगेगा। चलो कोई बात नहीं है, स्टार्ट करते हैं। आज क्या है? आज मैं लेके आया हूं बिजनेस स्टडीज क्लास 11 के लिए चैप्टर 1। पिछले टॉपिक में हमने क्या किया था, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ा था इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक के बारे में। आज इसको डिफरेंस रूप में पढ़ेंगे जो कि 3 मार्क्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आइए शुरू करते हैं। तो डिफरेंस में पहला वर्ड है मोटिव। अगर आप इकोनॉमिक की बात करें तो आपका मोटिव है अर्निंग मोटिव, पैसा कमाने का मोटिव है। अगर आपका नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का है, अगर आप नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं तो आपका क्या मोटिव हो सकता है? सोशल या साइकोलॉजिकल मोटिव। आगे बात करते हैं एक्सपेक्टेशन, आपकी क्या अपेक्षाएं हैं। ओके, सो व्हाट इज मनी इनकम, आपको पैसे कमाने की अपेक्षा है, जबकि नॉन इकोनॉमिक में आपको कोई भी पैसे कमाने की अपेक्षा नहीं है। बात करते हैं थर्ड पॉइंट पे, पर्पस। क्यों करना चाहते हैं आप इकोनॉमिक एक्टिविटी? पैसा, बहुत सारा पैसा कमाने के लिए, क्रिएशन ऑफ वेल्थ। जबकि नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी जो होती है वो आपकी साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन के लिए होती है। आगे चलते हैं, आउटकम की बात करते हैं। आखिरकार इकोनॉमिक एक्टिविटी करने से क्या आउटकम आएगा? तो वो आएगा प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। फिर हम बात करते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में क्या आउटकम आता है। उसमें आपका मेंटली सेटिस्फेक्शन, आपको सेटिस्फेक्शन लगता है कि हाँ मैंने काम कर लिया। एग्जाम्पल की बात करते हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर कौन सी चीजें होती हैं? जब आप बिजनेस करते हैं, या आप सीए हैं, या आप लॉयर हैं, या आप टीचर हैं, प्रोफेशन, एम्प्लॉयमेंट, अगर आप कहीं हम नौकरी करते हैं तो कंप्लीट ये हो गया आपका इकोनॉमिक एक्टिविटी। बात करते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर, एग्जांपल्स के अंदर, आप कहीं फैमिली में काम सेवा दे रहे हैं, या किसी धार्मिक स्थल पे कुछ काम कर रहे हैं, या समाज के लिए कुछ कर रहे हैं, या फिर आप देशभक्ति कर रहे हैं। ये कंप्लीट चीजें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के एग्जांपल्स है। तो स्टूडेंट, अभी तक आपने इकोनॉमिक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी को पूरा कर लिया। अब हमारा सेकेंड पार्ट जो है, दिस इज कैरेक्टरिस्टिक्स एंड नेचर ऑफ द बिजनेस। बिजनेस के क्या विशेषताएं हैं देखते हैं उसको। पहला पॉइंट, बिजनेस इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। व्हाट इज इकोनॉमिक एक्टिविटी? इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब वो एक्टिविटी जिसके अंदर आपका मोटो प्रॉफिट छुपा होगा, दैट्स कॉल्ड इकोनॉमिक एक्टिविटी। आगे बात करते हैं नंबर 2, कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर 2 कहता है प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। इसका मतलब आप बिजनेस के अंदर या तो कोई आप प्रोड्यूस कर रहे हैं गुड्स, मैन्युफैक्चरर है, या आप कहीं से ला रहे हैं, ओके, एंड या फिर आपको सर्विस दे रहे हैं। सर्विस कैसी? टी से ट्रांसपोर्ट, बी से बिजनेस और आई से इंश्योरेंस। तो ये चीजें आपकी, या तो आप कुछ बना रहे होंगे, या कुछ लाके बेच रहे होंगे, या आप सर्विस दे रहे होंगे। ओके, पॉइंट नंबर 3, क्या विशेषता है बिजनेस की? सेल एंड एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। आप बेचते हैं और एक्सचेंज करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज, मतलब आप कोई सामान बेच रहे हैं, उसके बदले आप पैसा ले रहे हैं फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन नीड्स। आप जब कुछ चीज बेच रहे हैं या आपको सर्विस दे रहे हैं तो उससे किसी इंसान की संतुष्टि हो रही है। आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं बच्चों, आपको समझ में आ रहा है, तभी वो संतुष्टि है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, डीलिंग इन गुड्स ऑन सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस। आप जो भी काम कर रहे होते हैं उसको आप रेगुलर बेस पे करना होता है। जैसे स्कूल डेली चलती है, टीचर डेली पढ़ाते हैं, दैट्स कॉल्ड रेगुलर बेस सर्विस। अगर हम बात करें गुड्स की, आप दुकान से रोज सामान लाते हो किसी परचून दुकान से, वो रेगुलर बेस पे हो गया। तो ये चारों पॉइंट खत्म। बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट भी, क्या है? प्रॉफिट अर्निंग। व्हाट इज प्रॉफिट अर्निंग? आप बिजनेस के कैरेक्टरिस्टिक्स में अगर आप जाना चाहते हैं, अगर आप प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं देन ओनली इट्स अ पार्ट ऑफ द बिजनेस कैरेक्टरिस्टिक्स। अगर आप प्रॉफिट जनरेट नहीं कर रहे हैं तो वो पार्ट नहीं है। आगे बात करते हैं अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न क्या है। जब आपको पता है कि बिजनेस के अंदर आपकी गाड़ी, मान लो माल भरी हुई कहीं जा रही है, किसी पुल से नीचे गिर गई और डूब गया सारा सब कुछ, तो जरूरी नहीं है आपको उसका कुछ बेनिफिट मिले। हाँ, इंश्योरेंस होगी, पर हो सकता है पैसा पूरा मिले या ना मिले। पर आप उनको ये बता दूं, अनसर्टेनिटी जरूर रहती है। कभी कभी ऐसा होता है, पेरिशेबल गुड्स की बात करते हैं, आप आम की गाड़ी आपके पास आई एक बंगाल से, और हो सकता है कि आपके आम रास्ते में भीग गए तो थोड़े खराब हो गए। तो कभी कभी अनसर्टेनिटी नहीं, बिजनेस की विशेषता है। बिजनेस के अंदर रिस्क हमेशा रहेगी जब तक बिजनेस चलेगा। तो ओवरऑल ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ लिए, टोटल 6 कैरेक्टरिस्टिक्स, और हमने पढ़ा इकोनॉमिक नॉन इकोनॉमिक में डिफरेंस। तो आज की क्लास में बच्चों यहीं तक। #श्री, #बिजनेस, #40। बने रहो मेरे साथ श्री बिजनेस 40 में। #बच्चों, #नाचो और #गाओ और मचे करो। अगले वीडियो में, अगले टॉपिक में हम चलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, मेरे साथ बने रहिए, बाय बाय। एक बात बोलना भूल गया, अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और स्टेटस लगाएं व्हाट्सएप पे। थैंक यू, सबका भला करें।